दोस्तों इस वीडियो में बताऊंगा आपकी जब गाड़ी में से खर खर की आवाज़ आती है, जब आप रेस बढ़ाते हैं, आगे करते हैं गाड़ी को, जब आप थ्रोटल एक्सीलेटर लेते हैं तो आपकी गाड़ी में से खर खर की आवाज़ आती है किक की साइड से। तो देखिए हम कैसे इसको सही करते हैं और बताएंगे इसमें क्यों प्रॉब्लम होती है और क्या ख़राब होता है क्या नहीं। ये देखिए हमने सब खोला है, अभी हम आपको सब बताएंगे। ये देखिए कैसे सही करें और क्या नहीं। ये देखिए बेल्ट है इसका, ये बेल्ट तो अच्छा है, बेल्ट का कुछ प्रॉब्लम नहीं है। अभी हम और बताएंगे क्या है क्या नहीं। ये देखिए इसका कलर शू है, ये भी अच्छा है, ये भी सही है। कुछ प्रॉब्लम, इसकी जो मेन प्रॉब्लम है ये देख सकते हैं क्या है। इसकी जो पुली होती है, ये देखिए इसके जो अंदर के बुश हैं, मैं आपको दिखा दूँ। ये देख रहे हैं, ये देख सकते हैं उसके अंदर जो है, ये देखिए बुश जो है वो ख़राब हो चुके हैं, टूट चुका है अंदर का बुश। उसके अंदर पिन भी होती है लेकिन ये खुलता भी नहीं है, ये जॉइंट रहता है इसको। ये देखिए ये इस तरह से जो नई पुली रहती है वो इस तरह से नहीं हिलती है, ये पूरा ख़राब हो चुका है। इसके जो है पूरे बुश वगैरह सब ख़राब हो चुके हैं तो इसलिए आवाज़ करता है। और दूसरी चीज़ हम दिखाते हैं, ये देखिए इसका ये वेरिएटर देख सकते हैं, ये देखिए कट चुका है, इसको वेरिएटर बोलते हैं। ये प्लेट को वेरिएटर बोलते हैं इस। और ये वाइब्रेशन रोलर होते हैं, वेरिएटर रोलर। ये देखिए कंडीशन दिखा सकता हूँ, ये देखिए पूरे कट चुके हैं और ये तो टूट के बाहर आ चुका है, ये देख सकते हैं। इसी वजह से बहुत आवाज़ करता है जब आप एक्सीलेटर लेते हैं और गाड़ी को आगे बढ़ाते हैं। सबसे मेन चीज़ ये है, ये तो बहुत आवाज़ करता है, ऐसा लगता है जैसे कुछ टूटने वाला है अंदर। इसके ऊपर कलर शू आता है, इसका कलर शू तो अच्छा है लेकिन आवाज़ यही करता है। और जो बेल्ट ख़राब होती है, मेन जो बेल्ट ख़राब होती है ये वो इन्हीं दोनों, ये जो आप देख रहे हैं सामने, इसकी पुली और वेरिएटर, यही ख़राब होने की वजह से बेल्ट भी ज़्यादा ख़राब होती है। बार बार जो बेल्ट ख़राब होती है वो इन चीज़ों से ही ख़राब होती है। ये देख सकते हैं इसका तो पूरा ही ख़त्म हो चुका है, ये देख। अभी हम आपको नया भी दिखाएंगे। इसका जो मेन कारण है ये इन दोनों का ही है और इसको ये पुली भी अब ये नया ही डालना पड़ेगा और ये नया ही डालें। और ये टीवीएस का डालें, ये टीवीएस की है, जुपिटर, एक्टिवा, जुपिटर, ये वगैरह गाड़ी जो है, जो बेल्ट ख़राब होती है और जो किक साइड से अंदर से आवाज़ आती है जब आप एक्सीलेटर लेते हैं, आगे गाड़ी बढ़ाते हैं, पिकअप भी नहीं लेती और बहुत आवाज़ आता है, कड़कड़ आवाज़ आता है। तो वो यही कारण है इनकी वजह से। ये देखिए आप इसको चेंज कर दें और ये चेंज कर दें। ये 300 साढ़े 300 के करीब में आती है ये वेरिएटर। और ये अपना ये रोल, ये पुली जो है ये 1000 रुपये के इसका प्राइस है। और इसमें अगर आप ओरिजिनल डालोगे रोलर तो ये भी 300 रुपये के आएंगे, सादे में डालोगे तो यही 200 के आसपास रहेंगे, 150 या 200 रुपये के से ज़्यादा। तो आपने अगर चेंज नहीं किया तो इसके नुकसान भी और ज़्यादा बढ़ सकते हैं। इसको जो आवाज़ आता है, ये कड़कड़ आवाज़ आता है, इसको बिल्कुल भी नज़रअंदाज ना करें, टाइम पर काम करा दें और इसको चेंज करा दें। ज़रूरी नहीं कि ये भी ख़राब हो, ये हो सकता है कि पुली ख़राब हो, पुली ही ख़राब हो सकती है। आपका जो वाइब्रेशन होता है गाड़ी वो इसकी वजह से होता है, ये भी पूरा ख़राब नहीं होता है। ये रोलर भी ख़राब हो सकते हैं, साथ में ये भी ख़राब हो जाता है, ज़्यादा रनिंग होने के बाद ही ये ख़राब होते हैं। इसका जो ज़्यादा वाइब्रेशन होता है, गाड़ी वाइब्रेट होता है, ये इन्हीं वजह से होता है, रोलर ख़राब हो जाते हैं। ये देखिए जिस तरह से ये ख़राब हो चुका है तो इसके बाद जो है वाइब्रेशन होता है गाड़ी और जो आवाज़ ज़्यादा आती है वो ये पुली की वजह से आती है।
आपने अगर इसको चेंज नहीं किया ये वेरिएटर को, तो आपका जो अगर आपने चेंज नहीं किया तो जो क्रेंक रहती है, क्रेंक शाफ्ट, वो इस साइड की, वो उसका शाफ्ट जो है उस साइड का बेंड हो जाता है और फिर उसमें जो बेंडिक्स रहती है वो भी ख़राब होएगी। और दूसरा ये है कि बेल्ट भी बहुत ज़्यादा ख़राब होएगा, बार बार बेल्ट ख़राब होएगा। आप तो डालोगे 2 दिन में ही ख़राब हो जाएगा, 1 दिन में भी ख़राब हो सकता है, जल्दी जल्दी ख़राब होएगा और वाइब्रेट बहुत होएगी गाड़ी। और इससे ये है कि आपका जो है कलर शू वगैरह वो सब जल्दी ख़राब हो जाते हैं। आपका गाड़ी जाम भी हो सकता है ये टूटने के बाद, कुछ और भी प्रॉब्लम हो सकता है, इससे जो है ज़्यादा खर्चा बढ़ेगा, इसलिए ध्यान रखें। और जब आप ये वेरिएटर नया फिटिंग करें, बिठाए उसमें, तो इसको जो है इसमें ग्रीस लगा के, इस पे रोलर पर ग्रीस लगा के इसको फिटिंग करें अच्छे से। और ये वेरिएटर की प्लेट है, इसको भी चेक कर लेंगे ये भी ख़राब है या नहीं, ये सही है। और ये देखिए ये हमने वेरिएटर नया लगाया है और इसमें रोलर लगाए हैं, इसमें इसी तरह से ग्रीस लगा के और इसको सेट करें। ये देख सकते हैं पूरा अच्छे से इस तरह से लगा देंगे इसको और इसके तीनों बुशों को चेक कर लेंगे। और ये जो ऊपर का क्लच कटोरा है इसको पॉलिश से अच्छे से साफ़ करके तब फिटिंग करेंगे, इससे आपको गाड़ी को पिकअप मिलेगा। ये थी इस वीडियो की आज की जानकारी। वीडियो बनाने और आप लोगों को समझाने के लिए काफ़ी मेहनत लगती है, जिससे आप कुछ सीख सकें और दूसरों को बता सकें। Get on my head.